ये रोड ठीक है ना? ये देखिए पूरा जंगल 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 जंगल। ये सुपर जो है ना, सुपर जिसको सुपर कहते हैं, हाय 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 हाय। ये हम लोग का एक लाजवाब सफर है। जब रास्ते में चलेंगे ना, मजा बहुत आता है। तो मुझे बचपन से कहें तो रोडों से सड़कों से प्यार हो गया यार, प्यार। अब मुझे मजा आता है। मुझे ऐसा कुछ, मैं चाहता हूँ मुझे कोई ऐसा जॉब मिलता ना जो सड़कों पर ऐसे ही आजाद घूमना, लेकिन एक ही सड़क पे बार बार नहीं, ऐसे नहीं सिर्फ। मैं कहता हूँ मैं कभी एनएचआई को मुझे ना सड़क का वो बना देना चाहिए, क्या कहते हैं, ऑब्जर्वर, प्रेक्षक। जाइए वहाँ ऑब्जर्व करके आइए और बताइए। ये देखो पूरा जंगल, कहते हैं मिलिट्री का एरिया है, पता नहीं इधर। सिंह धनी का स्कूल है जंगल में। वाह, खूबसूरत बनाया कि जो खूबसूरत हो तो ऐसे ही खूबसूरत हो।